तो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। चलिए, आज एक नया टीवी हम रिपेयर कर रहे हैं जिसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है और उसमें आईसी भी ठीक है, वोल्टेज भी ठीक है। एक बार आपको मैं पूरा कंप्लीटली बता देता हूँ कैसे क्या प्रोसेस है। आप वीडियो में जुड़े रहें। मैंने ये टीवी खोल दिया है और इसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं क्या दिक्कत है इसमें। तो चलिए, मैं वोल्टेज चेक करता हूँ। तो दोस्तों, मैंने कर दिया है टीवी चालू और अभी करते हैं हम लोग वोल्टेज चेक। देखते हैं क्या दिक्कत आ रही है इसमें। दोस्तों, करते हैं अभी वोल्टेज चेक। तो इसमें क्या क्या दिक्कत आ रही है स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा मैं। वीडियो में आप बने रहना। दोस्तों, ये रहा अपना 110 सही आ रहा है, वर्टिकल सही आ रहा है और वर्टिकल सही आ रहा है। उसके बाद ये है रेगुलेटर सिस्टम का वोल्टेज, वो भी सही आ रहा है। और ये रहा अपना साउंड के वोल्टेज भी सही आ रहे हैं। तो देखते हैं इसको। ये यहाँ से ये लाइन है इसकी वोल्टेज की, यहाँ से यहाँ है वोल्टेज लाइन, एकदम सही है, क्लियर है। तो वोल्टेज भी अभी हमारे सही आ रहे हैं। लेकिन इसमें जो है ना, हम जैसे यहाँ टच करते हैं उंगली को तो हमिंग आनी चाहिए। जैसे टर टर पर की आवाज़ आती है तो वो भी नहीं आ रही है। तो हमने ये तो वोल्टेज सही चेक कर लिए। अब हम लोग चेक करेंगे इसके स्पीकर को। तो चलिए, मैं आपको स्पीकर चेक करके दिखाता हूँ कंटिन्यूटी पे। इसके एक बार आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों, मीटर एकदम सही बोल रहा है, हमारा स्पीकर भी ठीक है। तो इसमें अभी हम लोग देखते हैं। मैं इसके ना कैपेसिटर वगैरह बदल के देखता हूँ। बल्कि कैपेसिटर में अगर दिक्कत होती है तो हल्की बहुत हमिंग देता है, बट ये हमिंग नहीं दे रहा है। तो इसकी आईसी भी ख़राब हो सकती है। मैं आईसी चेंज करता हूँ। आईसी चेंज करके आपको बताता हूँ। दोस्तों, मैं अभी आईसी चेंज कर रहा हूँ। ये वाली आईसी है इसमें लगी हुई, अगर आपको दिख रही होगी। तो ये है 203। नंबर है ये वाली साउंड आईसी रहती है टीवी में। अलग अलग प्रकार की रहती है, अलग अलग आईसी होती है। तो इसमें 203 लगी हुई है। तो दोस्तों, मैं इसको बदल के आपको दिखाता हूँ। मैं नई आईसी लगा देता हूँ इसमें। आईसी लगा के फिर वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। दोस्तों, मैंने फाइनली ये आईसी चेंज कर ली है। तो आईसी चेंज करके अभी आपको दिखाता हूँ इसका क्या रिज़ल्ट है। थोड़ा सा सोल्डिंग कर रहा हूँ। अच्छे से आप सोल्डिंग कर लेना ताकि कोई लूजिंग ना रहे। तो आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, टीवी करता हूँ चालू।
चालू करके देखते हैं। तो वोल्टेज हो गए हमारे चालू। तो ये देखिए वोल्ट आ रहे हैं, वोल्ट आ रहे हैं। तो अभी थोड़ा सा हमिंग निकाल के देखते हैं कि हमिंग आ रही है या नहीं। अब साउंड तो आ गई दोस्तों। अभी AV पे लगा के देखते हैं। तो मैं AV की लीड लगाता हूँ। ये रहा हमारे पास AV का इसका सॉकेट, शायद आपको नहीं दिख रहा होगा। ये है दोस्तों, ये AV का मैंने इसका सॉकेट लगा दिया। इसमें पिक्चर तो चल रही है लेकिन साउंड नहीं आ रही है। तो साउंड देखते हैं कहाँ तक है। यहाँ पे ये साउंड का रहता है। तो दोस्तों इसमें साउंड तो वैसे अब वोल्टेज भी ओके हो गए, IC भी सही हो गई, IC हमिंग भी दे रही है, बट साउंड नहीं आ रहा है। तो हम देखेंगे पहले तो ये सिस्टम IC के यहाँ तक साउंड हमारी पहुँच रही है या नहीं। तो हम इसकी लाइन को पकड़ेंगे, हमिंग वाली लाइन है, ये पार हो गई और इससे ये हो गई यहाँ पे साउंड पार नहीं आ रही है हमारी। तो हम देखेंगे कि इसमें कहाँ दिक्कत है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे सिस्टम जो IC है हमारी, हम ये साउंड की जो पिन है उसको ओपन करेंगे। ये लाइन आप यहाँ से ढूंढोगे ना, तो ये घूमती हुई यहाँ पे ऐसे निकलते हुए यहीं से, तो ये घूमती हुई ये वाला पॉइंट है, ये है साउंड का। अगर आप साउंड ओपन करोगे, यहाँ से ओपन करके देखोगे, जब अगर यहाँ पे हमिंग आए तो इसका मतलब है ये वाली IC ख़राब है, सिस्टम IC। इसमें प्रोग्राम काम नहीं कर रहा है जो साउंड पार करे AV तक, AV के कनेक्टर तक। तो हम अभी यही चेक करते हैं कि इसमें ना कहाँ को किस पॉइंट पे दिक्कत आ रही है। तो अभी हम लोग ये वाला पॉइंट निकालते हैं, ओपन करते हैं। मैं ये वाला पॉइंट करता हूँ ओपन। वीडियो में आप बने रहना, स्टेप बाय स्टेप देखते रहना, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों अभी मैं इसको एकदम फ्री करता हूँ। तो ये मैंने पॉइंट को कर लिया ओपन। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा मैंने ये एकदम ओपन कर दिया है पॉइंट। तो अभी चेक करते हैं हम लोग टीवी ऑन करके और देखते हैं क्या रिजल्ट आ रहा है इसका। तो हमारा टीवी हो गया ऑन और इस पॉइंट पे देख रहे हैं, इस पे अभी भी नहीं आ रही है। इसका मतलब हमारे IC में दिक्कत नहीं है, हमारे इधर इस पॉइंट में कहीं दिक्कत है। तो हम यहाँ से देखते हैं इस पे क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो एक और पॉइंट है, आपको मैं एक जानकारी देना चाह रहा हूँ ताकि आप लोगों को कोई भविष्य में परेशानी ना हो। जो मेरे नए दोस्त हैं काम करने वाले, उनके लिए थोड़ी सी राहत हो जाए। तो इसमें क्या है दोस्तों, एक ट्रांजिस्टर लगा रहता है साउंड IC के पास में। तो उस ट्रांजिस्टर को अगर हम निकाल देंगे ना, तो ये साउंड हमारी एकदम क्लियर आएगी और डायरेक्ट आएगी। मतलब IC में जाएगी, कंट्रोलर काम तो करेगा, बट जो है ना इसमें IC से हमारी हमिंग यहाँ पे आके रुक जाती है इस ट्रांजिस्टर पे। तो ये ट्रांजिस्टर जो है ना IC के जस्ट सामने जो इनपुट का पॉइंट होता है ना, उसमें लगी रहती है। ये ट्रांजिस्टर है हमारा 1815 C1815 है। इसको हम ओपन कर देंगे, या ऐसे ऐसे करके, आप ऐसे ऐसे करके ना इसे आराम से, प्रिंट ना ख़राब हो, तोड़ सकते हो।
या तो आप आयरन की मदद से इसको ओपन कर सकते हो। अगर इसको आप ओपन कर दोगे तो फिर हमारी साउंड क्लियर आएगी, एकदम सही चलेगी एकदम। मैं इसको निकाल के देखता हूँ। यह मैंने ओपन कर दिया। ये रही दोस्तों ट्रांसफर, ये वाला ट्रांसफर है 18-15 है। आप इसे निकाल के फेंक देना और साउंड हो जाएगी आपकी क्लियर। एक बार देखते हैं, फिर भी तसल्ली करते हैं इस चीज़ को कि होगा भी नहीं। एक बार मैं निकाल के देखता हूँ इसको। तो दोस्तों मैंने ये कर लिया ओपन। अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना और लाइक ज़रूर करना वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना ताकि आपको नई नई वीडियो की जानकारी देने के लिए मैं नई वीडियो बना सकूं। दोस्तों अभी चालू करते हैं तो देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। देखिए दोस्तों इस पॉइंट पे भी अब हमिंग आ रही है एकदम क्लियर ओके। तो इसका मतलब हमारी ये अब फंक्शन एकदम सही से काम करना शुरू हो गया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को। धन्यवाद।